ਉਹ ਘਰ ਕਿਤੇ ਟੁੱਟਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਪਿੱਛੋਂ ਫੜੀ ਫੜ ਕੁੜੀ ਜਿਹੀ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦਿਖਦੀ ਵੀ ਨਿਕਲੀ ਆ, ਨਿਕਲੀ ਦਿਖਦੀ ਸੀ ਘਰ ਦੇ ਤੂੰ ਵਿੱਚ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਫੜੀਆਂ ਭਈਆ। ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ जी ये देखे ये माशाल्लाह ये चिनगा हमने पकड़ा है अभी। जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि अभी चिनगे का शिकार जो शुरू हो चुका है, तो आज हमने इधर चिनगे का शिकार किया है। तो माशाल्लाह हमें चिनगा लगा, एक नर एक मादी लगी है, दिखाते हैं आप लोगों को। लेकिन उससे पहले मेरी आप लोगों से गुजारिश है, जो हमारे चैनल पे नए हैं, जो पहली दफ़ा वीडियो देख रहे हैं, तो प्लीज़ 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 वो सबसे पहले हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल का बटन दबा दें, ताकि इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियो आप लोग को सबसे पहले मिल सके। अच्छा जी दोस्तों अभी ये देखें ये नार है, जो मादी है वो हमसे छूट गई है, अभी हाथ में पकड़ के इसने छोड़ दी है। घर के टुटिया मैं पिछों फड़ी कुड़ी ਜਿਹੀ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦਿਖਦੀ ਵੀ ਨਿਕਲੀ ਆ, ਨਿਕਲੀ ਦਿਖਦੀ ਸੀ ਘਰ ਦੇ ਤੂੰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਫੜੀਆਂ ਭਈਆ। ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ जी ये देखे ये माशाल्लाह ये चिनगा हमने पकड़ा है अभी। तो जी दोस्तों कमेंट्स करके ज़रूर बताएं, लाइक करें, कमेंट्स करें और शेयर करें।